أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مشرقہ کے پلیٹ فارم پہ سیدہ فرد حسین اپنے ہدایت ٹی وی کے تمام ناظرین کو خوش آمدید کہتی ہیں. امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مشرقہ کی میزبان نبیلہ علی اپنے کچھ نجی مصروفیات کی وجہ سے یہ پروگرام کنڈکٹ نہیں کر پا رہی ہیں، لہٰذا آج بھی میزبانی کے جو ہے وہ میرے ذمے سونپا گیا ہے. تو انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ حق میزبانی کو ادا کر سکیں. اس سے پہلے کہ میں اپنے پروگرام کے موضوع کی طرف آؤں، میں اپنے ناظرین کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ ہمارے ویورز نے ریکویسٹ کی تھی کہ غسل و کفن کے پروگرام کو ریپیٹ کیا جائے، لہٰذا ہم نے 2 ویکس غسل و کفن کے پروگرام کو دوبارہ ریپیٹ کیا اپنے ناظرین کی فرمائش پر، اور الحمدللہ اگین بہت اچھی فیڈ بیک ملی اور بہت سے انسٹیٹیوٹ نے، بہت سے آرگنائزیشن نے اور اداروں نے اس پروگرام سے استفادہ حاصل کیا، اور غسل و کفن کے سیمینار انہوں نے منعقد کیے اور ان کو اس میں سے بہت سے پوائنٹس ملے کہ جو اس سیمینار کو اس سیمینار میں بہت ہی معاون و مددگار تھے. تو ناظرین، میں آپ سے یہی ریکویسٹ کروں گی کہ ہدایت ٹی وی آپ کا ٹی وی ہے، جب آپ جس قسم کا موضوع چاہتے ہیں کہ اس پلیٹ فارم سے آپ تک پہنچایا جائے تو آپ ضرور اپنی فیڈ بیک کے ذریعے سے ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور ہم ضرور آپ کی جو فرمائش ہوگی یا آپ کی جو خواہش ہوگی حتی الامکان کوشش کریں گے کہ اس کو ہم آپ کی خواہش کو پورا کر سکیں. جیسا کہ مشعل راہ کے اس پلیٹ فارم سے ہم رمضان کے بعد ایک سلسلے کو جاری کرنا چاہ رہے تھے، وہ تھی اویئرنیس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادات کے حوالے سے، اس کی بندگی کے حوالے سے، عبودیت کے حوالے سے. تو ہم نے اپنے پروگرام کا موضوع لذت عبادت رکھا تھا تاکہ ہم اس موضوع کے ذریعے سے ہم عبادت کو کی اہمیت، اس کی افادیت، اس کی لذت، اس کی جو کہنا چاہیے کہ اس کے اندر جو سکون اور اطمینان اور قرار دل جو انسان کو حاصل ہوتا ہے، اس کے حوالے سے ہم نے کوشش کی تھی کہ اپنے ناظرین کی معلومات میں اضافہ کریں تاکہ عبادت جب ہم کر ہی رہے ہیں تو کیوں نہ ہم ایسی عبادت کریں کہ جیسی عبادت کا اللہ سبحانہ وتعالی مستحق ہے یا جیسی عبادت وہ ہم سے چاہتا ہے. اسی موضوع کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آج ہم جس ٹاپک پر ہم گفتگو کریں گے وہ ہے حق عبادت. ہم نے بہت کوشش کی کہ اس موضوع کے حوالے سے ہم اپنے پروگرام میں گیسٹ بھی ارینج کر سکیں، مگر جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جب یہ سمر ہالیڈیز آتی ہیں تو ایک تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ ہالیڈے پہ چلے جاتے ہیں، بہت سے لوگ شادی بیاہ کے سلسلے میں مصروف ہو جاتے ہیں، لہٰذا آج آپ ناظرین کو مجھ اکیلے ہی کو برداشت کرنا ہوگا ہمارے پروگرام کے اس پہلے سیشن میں. اور میں یہ امید رکھتی ہوں کہ ہمارے جو ناظرین ہیں وہ فون کال کے ذریعے سے ضرور میری تنہائی کو جو ہے وہ اس میں اس کو دور کریں گے، اور ہمارے ساتھ چونکہ گیسٹ ارینج نہیں ہو سکے تو فون کال کے ذریعے سے آپ لوگ ایز اے گیسٹ اس پروگرام میں شمولیت حاصل کر سکتے ہیں اور موضوع کے حوالے سے گفتگو کر سکتے ہیں، جس سے ہم بھی مستفید ہوں گے اور ہمارے باقی جو ویورز ہیں جو اس پروگرام کو بہت شوق کے ساتھ دیکھتے ہیں وہ بھی اس سے استفادہ حاصل کریں گے. تو آج ہم حق عبادت کے حوالے سے گفتگو کریں گے کہ عبادت کا کیا حق ہے. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ انسان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو خلق کیا ہے تو اس کے اوپر
हुकूक रखे हैं वो हुकूक इंसानी हों या हुकूक अल्लाह हों, हमारी ज़िंदगी का महवर इन हुकूक को की ज़िम्मेदारी को पूरा करना है। हमारी ज़िंदगी का मकसद ही इन फ़राइज़ की अदायगी है कि जिसके लिए अल्लाह सुबहानहु ताला ने एक सिलसिले को कायम किया है, और किस तरीके से अपने फ़राइज़ को हमें अदा करना है, वो हुकूक कि जो हम पर आयद होते हैं, हम पर वाजिब है, हमारी ज़िम्मेदारी है, हुकूकुल इंसान की सूरत में या हुकूक अल्लाह की सूरत में, उसको कैसे अदा किया जा सकता है, उसके लिए अल्लाह सुबहानहु ताला ने एक लाए अमल हमको जो है वो भेजा है, और जिसको कहते हैं दीन इस्लाम। कि दीन इस्लाम हमें ये बताता है कि हम अपने हुकूक़ की अदायगी कैसे कर सकते हैं। तो जैसा कि हम इस्लाम की रोशनी में जब हम अपने हुकूक़ की तरफ अपने जो हमारा हमारे ऊपर जो हक है उसकी तरफ जब हम मुतवज्जे होते हैं, तो कलाम इलाही हमें हमारी माविन व मददगार होता है, हमारी रहनुमाई फरमाता है। उस क़ुरान के नूर के ज़रिए से हमें ये बात वाज़ह नज़र आ जाती है कि जहाँ हुकूक़ की बात आती है तो सरे फहरिस्त अगर किसी का हक है हमारे ऊपर तो वो अल्लाह सुबहानहु ताला की ज़ात है कि जिसका हक हमारे ऊपर है, और इस हक की अदायगी के लिए हमें कोई किसी किस्म की कोई ऐसी काविश और जद्दोजहद नहीं करनी है जो हमारे इस्तेदात से बाहर हो, बल्कि ये हुकूक की अदायगी के जिसका दूसरा नाम हम दीन कह लें या हम उसको दीन इस्लाम कहें, इसकी अदायगी करने के लिए हमें कुछ ख़ास यानी कि कहना चाहिए कि वो काम नहीं करने हैं कि जो हमारे जिसकी सलाहियत हमारे अंदर नहीं है, बल्कि अल्लाह सुबहानहु ताला ने हमारी फितरत के अंदर ये चीज़ मुंतकिल कर दी है कि जिसके ज़रिए से हम उन हुकूक की अदायगी बहुत ही सहल और आसान तरीके से हम अदा कर सकते हैं, उन फ़राइज़ को अदा कर सकते हैं। ये हमारी फितरत में अल्लाह सुबहानहु ताला ने वदियत कर दिया है, जैसे कि सूरह रूम में अल्लाह सुबहानहु ताला इरशाद फरमाता है फ़अक़िम वजहका लिद्दीन हनीफ़ा फ़तरतुल्लाहि लती फ़तरन्नासे अलैहा। तो अल्लाह सुबहानहु ताला सूरह रूम में इरशाद फरमा रहा है कि अपने रुख ज़िंदगी को अल्लाह सुबहानहु ताला उस दीन हनीफ़ की तरफ मोड़ दो, यानी कि वो दीन हनीफ़ वो सीधा रास्ता कि जो तुम्हें अल्लाह के हुकूक़ की अदायगी की तरफ लेकर जाता है वो दीन हनीफ़ है, वो सीधा रास्ता है। अपने तरीक़ा ज़िंदगी को, अपने ज़िंदगी के नस्पुल ऐन को, अपनी ज़िंदगी के जो मकसद है वो तुम्हारी ज़िंदगी का मकसद जो है उसका रुख दीन हक की तरफ होना चाहिए, और अल्लाह सुबहानहु ताला ने इस दीन हक की तरफ अपने रुख को मोड़ने की जो हमारे अंदर जो सलाहियत वदियत की है वो हमारी फितरत में है, हमारी नेचर में है, क्योंकि फ़तरतुल्लाह लती फ़तरन्नासे अलैहा, अल्लाह सुबहानहु ताला इरशाद फरमा रहा है कि अल्लाह सुबहानहु ताला ने खिलकत ही ऐसे की है, उस इंसान की बनावट ही ऐसी की है कि जो इंसान अपने रब की जो है वो मार्फत को अपनी फितरत के ज़रिए नेचर के ज़रिए से वो हासिल करता है, यानी ये हमारे अंदर वदियत कर दिया है अल्लाह सुबहानहु ताला ने। हमें सिर्फ़ इस तरफ मुतवज्जे होने की ज़रूरत है, हम नेचर के अगेंस्ट अपने ज़िंदगी को ना चलाएं, बल्कि फितरत के ऊपर अगर हम ज़िंदगी बसर करेंगे तो हमारे लिए हरगिज़ हरगिज़ ये मुश्किल या नामुमकिन तो सवाल ही पैदा हुए, मुश्किल भी नहीं है कि हम हकीकी मायनों में अल्लाह के
हक को अदा कर सकें। मौजू हमारा हक़ इबादत है। अब हम इबादत के हवाले से इंशाल्लाह गुफ्तगू करेंगे, और चूंकि जैसे मैंने अभी अर्ज़ किया कि आज हमारे साथ कोई स्कॉलर या कोई गेस्ट नहीं है इस प्रोग्राम में शामिल, तो हमने रिक्वेस्ट की मोहतरमा ज़ाकरा सैयदा इशरत तिर्मिज़ी साहिबा से कि वो फ़ोन कॉल के ज़रिए से हमारे प्रोग्राम में शिरकत करें और वो इस मौजू के हवाले से हमारी रहनुमाई फरमाए। मगर अभी हम चूँकि इंशाल्लाह उनको अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे ब्रेक के बाद, तो अभी मैं थोड़ा सा जो है वो समरी के तौर पे, या कहिए कि थोड़ा सा मैं आप लोगों के को उस तरफ मुतवज्जह करना चाहती हूँ कि एक ज़रा आपके जहनों में एक बेस बन जाए कि हम आज किस पॉइंट्स के ऊपर, किस नुकात के ऊपर गुफ्तगू करना चाह रहे हैं, और हक़ इबादत जो है उसको किस तरीके से हम अदा कर सकते हैं। इंशाल्लाह आज के इस प्रोग्राम के ज़रिए से आपकी रहनुमाई होगी, हम सब सीखेंगे, और फिर हम देखिए इबादत हर तरफ हो रही है। अगर हम देखें तो आज के ज़माने में माशाल्लाह से आपको मस्जिदें जो हैं वो वीरान और सुनसान नहीं मिलेंगी। काफ़ी इज्तिमा आपको नज़र आता है, चाहे वो नमाज जुमा ले लीजिए, चाहे वो आप शब रोज़ की इबादत ले लीजिए, आपको माशाल्लाह से बहुत आबिद नज़र आएंगे, बहुत नमाजी नज़र आएंगे। मगर हकीकत ये है कि जिस माशरे में इतनी इबादत हो रही हो और मस्जिदें इतनी पुर रौनक हों, और वहाँ पर हमें उन आबिदों के किरदार में इबादत नज़र नहीं आ रही है, तो इसकी तरफ हमें मुतवज्जे होने की ज़रूरत है कि हम बज़ाहिर तो अल्लाह सुबहानहु ताला की इबादत कर रहे हैं, मगर क्या वजह है कि हमारी इन इबादात के ज़रिए से जो हमारी कहना चाहिए जो अंडरस्टैंडिंग है या शऊर और आगही जो हमारे अंदर पैदा होनी चाहिए, जो अवेयरनेस हमारे अंदर पैदा होनी चाहिए, जो किरदार आया होना चाहिए दुनिया के सामने, वो नहीं अदा हो रहा है, या वो किरदार नहीं बन रहे हैं, वो किरदार नज़र नहीं आ रहे हैं। हालांकि यकीन जानिए कि जो करप्ट लोग हैं उनकी तादाद बहुत कम है, करप्ट लोगों की तादाद बहुत कम है, बेअमल लोगों की तादाद बहुत कम है, मगर उसके बावजूद हर तरफ हमको करप्शन नज़र आती है। तो जाहिर है कि इसका मतलब ये है कि वो जो करप्ट लोग हैं वो अपने किरदार को लोगों के सामने पेश कर रहे हैं, कम है मगर पेश कर रहे हैं, मगर जो मुत्तकी और परहेजगार हैं वो बज़ाहिर दुनिया में लगता है कि जैसे कि हकीकी आबिद ही कोई नहीं है, हकीकी मुत्तकी और मोमिन और परहेजगार ही कोई नहीं है। उसकी वजह क्या है कि उनकी इबादत, उनकी परहेजगारी, उनके किरदार, उनकी पर्सनैलिटी में नज़र नहीं आ रही है कि जो बाकी लोगों को एडमायर करे, बाकी लोगों को अट्रैक्ट करे, और वो हकीकी मायनों में इबादत की तरफ अपने आप को मुतव करें। तो हम एक ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, इंशाल्लाह ब्रेक के बाद हम दोबारा इसी मौजू को कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।